हेलो मिस गीता जी, आपके किसी खास दोस्त ने दिल से याद किए हैं आपको। सकीता जी, आपके चाहने वाले बार बार फ़ोन किए जा रहे हैं आपको। हेलो मिस सकीता, प्लीज़ पिकअप द कॉल। सकीता जी, आपके बेस्ट फ्रेंड का फ़ोन आ रहा है, ज़रा सा समय निकाल कर फ़ोन रिसीव कर लीजिए। हेलो मिस सकीता, आपके बेस्ट फ्रेंड रानी का कॉल आ रहा है आपको, प्लीज़ फ़ोन उठाइए।